नमस्कार। आज मैं आप सभी को कफ, कोल्ड एंड फीवर यानी सर्दी, खांसी और बुखार के बारे में कुछ योगाभ्यास व घरेलू उपचार बताऊंगा। कफ, कोल्ड एंड फीवर ये तीनों का मुख्य कारण है ठंडकता। हम अपनी बॉडी को यदि रोज़ कम से कम आधे घंटे वार्म ना करें, गर्म ना करें या इससे पसीना ना निकालें तो कफ, कोल्ड और फीवर होना जायज़ है। हमें सर्दी भी होगी, खांसी और बुखार होगा यदि हम रोज़ अपनी बॉडी को हीट ना करें। तो बॉडी को वार्म करने के लिए क्या करना है? योगाभ्यास में सबसे पहले हो सके तो सूर्य नमस्कार का अभ्यास करें। इसके लिए अपने स्थान पर खड़े हो जाएंगे। वन, टू, थ्री, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12। ये सूर्य नमस्कार इसको हम फुल बॉडी एक्सरसाइज यानी पूरे शरीर का शारीरिक व्यायाम कहते हैं। इसको अभी हमने एक बार करके दिखाया, लेकिन घर में हो सके तो 5 बार से लेकर 10 से 15 लेकर के जितना हम कर सके, जितने हमारी बॉडी की क्षमता हो, सामर्थ्य हो, उतना अपनी सामर्थ्य अनुसार सूर्य नमस्कार का अभ्यास करना है। तो ये हमारी बॉडी को हीट करने में यानी वार्म करने में बहुत सहायक है। आसन में कुछ आसन करने हैं, तो आसन में सबसे पहला आसन इस प्रकार पैरों को मोड़कर बैठ जाएंगे। हाथों के अंगूठे अंदर, उंगलियां ऊपर की ओर, मुट्ठी बंद, नाभि के नीचे रख लेंगे। लंबी गहरी श्वास भरें। लंबी गहरी श्वास छोड़ते हुए पेट को अंदर खींचें। सामने की ओर झुक जाएं, देखें आकाश की ओर। तो ये हमारी बॉडी के शारीरिक बैलेंस और कफ, कोल्ड के लिए बहुत अच्छा आसन। दूसरी स्थिति में बायां हाथ नाभि पे, उसके ऊपर दायां हाथ। लंबी गहरी श्वास भरेंगे, लंबी गहरी श्वास छोड़ेंगे, पेट अंदर, सामने की ओर झुकेंगे, देखें आकाश की ओर। हर आसन की स्थिति में आकर के आधे से 1 मिनट तक हमें रुकना है और 5 से 10 बार तक आसन का अभ्यास करना है। ऐसे एक आसन सिंहासन के लिए दोनों पैरों को इस प्रकार फैला लेते हैं। दोनों हाथों को इस प्रकार पैरों के बीच में रख लेते हैं। बॉडी को पीछे से हल्का उठा देते हैं। जीभ को जितना हो सके उतना बाहर निकालते हैं और जिस प्रकार शेर दहाड़ता है उसी प्रकार दहाड़ते हैं। तो इससे हमारे जो गले का कफ रहता है, हमारे गले से लेकर के हल्का श्वास नली में जो कफ फंसा रहता है, वो कफ अपने आप बाहर आ जाता है सिंहासन से। दोनों पैर सामने खोलेंगे। वक्रासन में दायां पैर मोड़कर बाएं पैर के पास ले आएंगे। जो पैर मुड़ा है वो वाला हाथ कमर के बाजू में, जो पैर सीधा है वो वाला हाथ ऊपर ले जाएंगे। क्रॉस करते हुए जमीन पर रख देंगे, देखें पीछे की ओर। फिर हाथ ऊपर, साइड से नीचे वापस। चेंज करके करेंगे ऐसे ही। ये वक्रासन। ऐसे ही अर्धमत्स्येंद्रासन में जो बायां पैर उठा है उसके नीचे से दाएं पैर को क्रॉस कर दें और बाएं पैर को दाएं पैर के घुटने के पास रख लें। जो पैर मुड़ा है
वो वाला हाथ ऊपर से ले जाएं, क्रॉस करें और पैर के पंजे पर रख दें, और जो पैर नीचे है वो वाले हाथ को पीछे से ले जाकर कमर पे रख दें। देखिए पीछे की ओर। फिर इस प्रकार वापस आ जाए। ऐसे ही चेंज करके करें दूसरी ओर से। ये अर्ध मत्स्येंद्रासन। ये हो गए बैठ कर किए जाने वाले कुछ आसन। ऐसे ही कुछ पेट के बल लेट कर किए जाने वाले आसन। इसके लिए अपने अपने स्थान पर पेट के बल लेट जाएंगे। दोनों हाथों को इस प्रकार सामने रख लेंगे, ठोड़ी पर दाएं पैर को मोड़कर उठाएंगे। इस प्रकार कोशिश करेंगे जो हमारा पैर की एड़ी है वो हमारे नितंब से टच हो जाए। फिर वापस ऐसे ही बाएं पैर से वापस। अब दोनों पैरों को जोड़ लेंगे, दोनों पैरों से एक साथ इसका अभ्यास करेंगे। भुजंगासन। भुजंगासन में दोनों हाथ छाती के बाजू में, मस्तिष्क जमीन से लगा हुआ, श्वास भरते हुए ऊपर, होल्ड करेंगे थोड़ी देर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। यदि किसी को ज़्यादा सर्दी खांसी कोल्ड है तो ये भी बॉडी को वार्म करने के लिए, हीट करने के लिए बहुत अच्छा है। कैसे? इस प्रकार इसको तीव्रता पूर्वक करें तो इससे भी हमारी बॉडी का जितना भी ठंडकता है वो चला जाएगा और वार्मनेस आ जाएगी। दूसरा अभ्यास भुजंगासन का, बायां हाथ सामने मस्तिष्क के पास, उसके ऊपर दायां हाथ, उसके ऊपर अपना सिर, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। तीसरी स्थिति में दोनों हाथ फिर से छाती के बाजू में, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। अब दोनों हाथों को इस प्रकार जांघ के नीचे डाल लें। दाएं पैर को उठाएंगे जमीन से 4 अंगुल ऊपर, वापस ऐसे ही बाएं पैर को वापस, दोनों पैरों से एक साथ। यह हो गए पेट के बल लेट करके किए जाने वाले कुछ आसन। ऐसे ही अपने अपने स्थान पर पीठ के बल लेट जाएं, दोनों हाथ कमर के बाजू में रख लें। इस प्रकार एक एक पैर से द्विचक्रिक आसन अर्थात साइकिल को चलाने का अभ्यास करना है। इससे भी बॉडी में वार्मनेस यानी हीट, गर्मी पैदा होती है। और दूसरा चीज़, इससे बॉडी का जो फैट है वो भी लॉस होने लगता है। ऐसे ही जोड़ करके करेंगे दोनों पैरों को विपरीत उल्टी दिशा में। ऐसे ही पवन मुक्तासन। दाएं पैर को मोड़कर पास ले आएं, हाथों को इंटरलॉक कर लें, पैरों के घुटनों पर रखें, नाक से घुटने व घुटने से नाक को लगाने का प्रयास करें। ऐसे ही चेंज करके दूसरे पैर से दोनों पैरों को जोड़ लें, दोनों पैरों से एक साथ इसका प्रयास करें। अगला आसन हस्त पांदागुष्ट नासा स्पर्शासन। इसमें दाएं पैर को मोड़कर पास ले आएंगे, हाथों को इंटरलॉक करके पैर के पंजे पर रखेंगे, नाक से पैर के अंगूठे को टच कराने का प्रयास करेंगे। वापस ऐसे ही चेंज करके दोनों पैरों से एक साथ। अंत में इस प्रकार शवासन का अभ्यास करेंगे। शवासनों को करने के पश्चात बॉडी को पूरा रिलैक्स कर देंगे, तनाव मुक्त।
अब इस प्रकार बायां हाथ पीछे ले जाएं, ज़मीन पर रखें, बाईं करवट लें और धीरे से हाथ के बल उठ करके बैठ जाएं। ये हो गए आसन। अब कफ, कोल्ड और फीवर के लिए मुख्य रूप से 3 प्राणायाम हैं, भस्त्रिका प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम और उज्जाई प्राणायाम। इसमें इस प्रकार सिद्धासन या सुखासन की स्थिति में बैठते हैं, हाथों को ज्ञान मुद्रा में घुटने के अंदर रखते हैं, आंखें बंद, लंबी गहरी श्वास लेना है, लंबी गहरी श्वास छोड़ना है। ये भस्त्रिका प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम में दायां हाथ उठाना है, अंगूठे से दाएं नाक को बंद करते हुए बाएं नाक से श्वास भरना है, बीच की दोनों उंगली से बाएं नाक को बंद करते हुए दाएं नाक से श्वास छोड़ दें, फिर दाएं नाक से श्वास भरें, अंगूठे से दाएं नाक को बंद करते हुए बाएं नाक से श्वास छोड़ दें। ये अनुलोम विलोम प्राणायाम। तीसरा प्राणायाम है और अंतिम प्राणायाम है उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम में बैठना इसी प्रकार है, हाथ घुटने पे रहेंगे, बस गले को खींचते हुए श्वास को अंदर लेना है। थोड़ी को छाती से लगाना है, श्वास को रोक कर रखना है आधे से 1 मिनट तक, जितना हो सके सामर्थ्य अनुसार। सिर ऊपर, अंगूठे से दाएं नाक को बंद करते हुए बाएं नाक से श्वास छोड़ देना है। ये उज्जाई प्राणायाम। इस प्राणायाम को जितना हो सके 5 बार, 10 बार, 11 बार, 15 बार तक करें। इससे भी कफ, कोल्ड और फीवर ठीक हो जाता है, यानी उसके लिए बहुत उपयोगी प्राणायाम है उज्जाई प्राणायाम। तो इतने आसन और मुख्य रूप से 3 प्राणायाम का अभ्यास करें। घरेलू उपचार। घरेलू उपचार में यदि सर्दी, खांसी और ज़ुकाम है, बच्चों को है, तो तुलसी और अदरक का रस इसे कूट लें और शहद मिला करके, यदि बच्चा है तो 1 चम्मच और यदि बड़े हैं तो 2 से 3 चम्मच चाटें। इससे सर्दी, खांसी, ज़ुकाम बहुत अच्छा रहता है। मुलेठी, काली मिर्च और मिश्री का दाना, 1 डंठल मुलेठी की, 4 काली मिर्च के दाने और 2-3 मिश्री, इसको निरंतर सुबह शाम हो सके तो चूसें। इससे भी खांसी और सर्दी के लिए बहुत फ़ायदेमंद घरेलू उपचार है। धन्यवाद। हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि डेली हम आपको इस तरह के वीडियो दे सकें।